नमस्कार मित्रों, योगदाता यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको प्राणायाम के बारे में बताएंगे। प्राणायाम में स्पेशली हम कपालभाति के बारे में बताएंगे। प्राणायाम के कई पार्ट हैं। प्राणायाम के 8 प्रकार हैं, जिसमें आपको अनुलोम विलोम है, कपालभाति है, प्राणायाम है, उज्जी है, लावनी है। तो इस प्रकार के कई इनके पार्ट हैं। तो आज जो हम बेसिकली रखेंगे कपालभाति का रखेंगे। और कपालभाति सबसे पहले मैं उन लोगों के लिए बता दूं कि कपालभाति वो लोग ना करें जो लोग बीपी हाई जिन लोगों के रहता है, वो उनसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि वो कपालभाति ना करें। जो लोग बीपी लो है जिन लोगों की, वो अच्छे से करें। उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत बेनिफिट है। जिन लोगों का मस्तिष्क शांत नहीं रहता, जिन लोगों को मस्तिष्क शून्यपन रहता है, उन लोगों के लिए ये बहुत ही कारगर है। और साथ ही जिन लोगों के एक्सेस फैट है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा जमा हुआ है पेट पे, उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा कारगर रहेगा। वो वेट लॉस के लिए, वेट लॉस कम करने के लिए या वेट घटाने के लिए सबसे अच्छा अति उत्तम क्रिया है। और साथ ही जो लोगों को पाचन तंत्र मजबूत नहीं रहता, पाचन तंत्र मजबूत करने के लिए, अंदर से क्योर करने के लिए, और बीपी जिन लोगों को लो रहता है उनके लिए सबसे अच्छा आसन है। और स्पेशली आजकल जो जनरली समस्या है शुगर की, शुगर वालों के लिए अति उत्तम आसन है। शुगर वाले इसको कर सकते हैं बिल्कुल। सबसे पहले आप स्वास्तिक आसन में बैठ जाएं या फिर ऐसे आसन में बैठ जाएं जो आपको रीढ़ की हड्डी सीधी रखे, जो आपकी रीढ़ की हड्डी हमेशा सीधी रखी, उस आसन में बैठ जाएं। इसमें आप स्वास्तिक आसन में बैठ सकते हैं, पद्मासन में बैठ सकते हैं, और साथ ही वज्रासन मत बैठें। ऐसा आसन सुखासन, जो लोगों के पद्मासन नहीं लग पाता वो सुखासन में बैठें। लगने के बाद में आप अपनी मुद्राएं लगा लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा मुद्रा लगा लें। फिर जैसे ही आप सांस को अंदर की तरफ खींचें, जो लोग बिगिनर्स हैं, स्टार्टिंग से कर रहे हैं, वो अपना हाथ यहाँ रख लें और अंदर की तरफ प्रेस करें और मुंह से नाक से सांस बाहर निकालें, नाक से सांस बाहर निकालें। तो स्टार्टिंग के इस तरीके से करना है। तो जो बिगिनर्स है वो हमेशा ये ध्यान रखें 20 की सिप, पहले 20 बार करना है, रुक जाएं, एक लंबी गहरी सांस लें, अच्छा, फिर 20 बार करें, फिर लंबी और गहरी अच्छी सांस लें, फिर 20 बार। इस तरीके से आपको 3 सिप लगाना। और आप रोज़ इसको लगाओ और आप देखो कि आपका मन शुद्ध रहेगा, दिन अच्छा जाएगा और मस्तिष्क अच्छा रहेगा और आपका दिन पूरा अच्छा जाएगा। आप ये रोज़ करें। धन्यवाद। प्रातरज्ञं प्रातरिन्द्रं हवामहे प्रातर्मित्रावरुणा प्रातरश्विनाः प्रातर्भगं पोषणं ब्रह्मणस्पतिं प्रातः सोमामसरुद्रं होवेम प्रातर्जितं भगवद्ब्रह्म होवेम वयं पुत्रमदितेर्यो वेधत्ता आभ्रश्चित्यं मन्यमानस्वरश्चिद्राजादित्यं भगं भक्षेत्याः भगप्रणेतर्भगसत्याराधो भगे मां धियमुदवादतन्नः भगप्रणो जनयगोभिरश्वेर्भगप्रणभिर्भवन्तस्याम उदेदानीं भगवन्तस्याभूतप्रविद्वमुतमध्ये अन्नाः उदोदीतामघवन् सूर्यस्य वयं देवानां सुमतोऽस्याम भग एव भगवान् अस्तु देवास्तेन वयं भगवन्तस्याम तन्त्वा भग सर्वगिज्जो हवेमि सनो भगपुरहेता भवेह समग्ररायोषसो नमन्मुदधिक्रावे वजुषाये पदाय अर्वाणीनम्। इस प्रकार आप कपालभाति रोज़ करें, जितनी आपसे हो सके उतनी देर करें। क्योंकि कपालभाति जो है वो प्राणायाम में सबसे अच्छा प्राणायाम है। कपालभाति के लोगों के 2-2, 5-5, 10-10, यहाँ तक कि 1-1 क्विंटल तक लोगों के वेट कम हुए हैं। जिन लोगों को वेट कम करना है वो लोग रोज़ कपालभाति करें। महिलाओं को ज़्यादा समस्या रहती है, वो महिलाओं के लिए सबसे अच्छी कारगर चीज़ है। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा जमा रहता है उनके लिए बेनिफिट है। और जो पुरुषों में पुरुषत्व की समस्या ज़्यादा रहती है, उन लोगों के लिए भी कारगर चीज़ है। इसलिए आपसे निवेदन है कि कपालभाति करने से पहले जो लोग बीपी पेशेंट है, बीपी हाई जिनके रहता है वो ना करें। जो लोग बीपी लो हैं जिन लोगों को, उनके अच्छा होता है। इसलिए आपसे पुनः कहता हूँ, कपालभाति जो है शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ रखने के लिए सबसे अच्छा कारगर प्राणायाम है। आप इसको रोज़ करें। और हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें,
शेयर करें। धन्यवाद।